Hello students, my name is Jayesh Gupta and this is the video lecture series for class 7. Today we are going to discuss advanced feature of MS Excel. Okay, MS Excel. So without wasting our time, let's start. This is your lecture 5. You can watch lecture 4 if you wanted to know about the basics of MS Excel. And actually here I will start in intermediary functions of the MS Excel. So if you wanted a very basic knowledge of MS Excel, you should watch the lecture 4, which is in this playlist. So advanced features in MS Excel, let's start. So हमने क्या क्या पढ़ लिया था? We have already read about the determining the average and case of a number. So how we can do this? We have already understand that. Okay. Now, the second feature is determining the highest number using insert function box. Okay. So what you have to do, max function in Excel is used to display the highest value in a range. That whenever we have to find the highest value, then we will use this feature, max function. Okay. You can enter max function using the keyboard and point mode as described in the previous steps. And alternative method to enter the function is by using insert function box on the formula bar or formula tab as shown in the following steps. So what we have to do, we just simply have to click on this FX, this is formula function formula tab. Okay, so select the cell where you want to enter the highest number. So yahan pe kya hai, G17 ko select kiya, yahan pe kya hoga, max ko ye store karna chahta hai. Click on insert function button from the formula tab. So it is for your formula tab. Here you will click and from here you will select the max. Here you will select max. Okay, click on the max function and select the function box. Then you have to click on OK. Then function arguments box or dialog box will display. Yeah, okay, okay, display ho jayega. When the function's argument dialog box is displayed, the type number range 0 to 14 in the number 1 box shown in the screenshot. इसमें आपको क्या करना है, आपको range लिख देनी है, जो भी आप range चाहो वो range लिख दो, आप क्या कर दो, यहाँ पे आप ओके प्रेस कर दो. नेक्स्ट, जब इसको इतना कर देंगे तो क्या होगा, जो इन सब में आपने नंबर्स दिए होंगे, जो भी आपने यहाँ पे नंबर दिए हैं उसमें जो मैक्सिमम होगा वो यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा. यहाँ पे 1900 मैक्सिमम है तो 1900 क्या होगा, यहाँ पे ही लिख के आ गया. सेम लोअर यूजिंग ऑटो सम मेनू, एकदम सेम है, कोई अंतर नहीं है इसमें, कोई अंतर नहीं बेटा. इसमें लोवेस्ट नंबर को फाइंड करना है, फॉर्मूला टैब में क्लिक करेंगे, ऑटो सम बटन पे जाएंगे, देखो यहाँ पे जाएंगे ऑटो सम में, यहाँ पे जाएंगे मिनिमम में, और इसको पहले हमें सबसे पहले इसको सिलेक्ट करना है कि कहाँ पे प्रिंट होके आएगा. सबसे पहले हमको ये सिलेक्ट करना है, देन हमें क्लिक करना है यहाँ पे इस फंक्शन में फार्मूला टैब में. फार्मूला टैब में क्लिक करने के बाद हमें क्लिक करना है यहाँ पर ऑटो सम में, और उसके बाद मिनिमम में. उसके बाद मिनिमम जैसे हम क्लिक करेंगे वहाँ पे क्या होगा, रेंज पूछने का, वहाँ पे क्या होगा, ये अपने आप ही इसको बता देगा. सो इफ यू वांट टू अनदर रेंज ऑफ इनिशियल ऑफ ऑटो सम सेटअप, टू क्लिक ऑन द फर्स्ट सेल G5, क्लिक ऑन द फर्स्ट सेल एंड ड्रैग टू द लास्ट सेल, और ये क्या होगा इसके यहाँ पे उसको डिस्प्ले कर दे. जैसे आप एंटर बटन प्रेस करेंगे तो क्या होगा, उसका जो लोवेस्ट वैल्यू होगा उसको प्रिंट कर देगा. नाउ कैलकुलेटिंग लोन टर्म्स, व्हिच इज इंपॉर्टेंट, व्हेनेवर यू टेक सम लोन एंड यू हैव टू कैलकुलेट द लोन्स, सो इट टेक सम टाइम टू कैलकुलेट, बिकॉज़ द लोन मे बी इन परसेंटेज, ऑब्वियसली इट इज इन परसेंटेज एंड मे बी इन 0.25, suppose at 1.25, 4.72, so it is quite difficult to calculate the loans for the each amount if there is lots of amount. So when buying a car or a home and taking a loan from a bank, you can use Excel payment PMT function to compare loan terms and make an objective decision based on factors such as the amount of monthly payment.
For example, calculate the monthly payment if you have taken the loan of 2000. Two lakh with the 5% of interest and 60 months, means 5 years. So if you wanted to calculate monthly payment that you have 60 month, you have to pay rupees 2 lakh with the 5% of interest. So you will have to pay some extra amount, and how much extra we have to calculate. So it is 10,000 actually, I think. 20, and after that you have to calculate how much amount you have to pay in monthly. So what we will do, type the principal amount, the loan amount, taken the value, interest rate and the number of periods. Okay, here we have type kar liya, and then click on the cell where you want to store the result. Here I wanted to store the result here. Then click on the insert function. We will go to the insert and then this insert. Okay, the insert function dialog box will appear. Here you have to select the financial, because यहाँ पे कई सारे ऑप्शन होते हैं ना, मैथमेटिक्स और क्या कहते हैं कि मैथमेटिक्स के हो सकते हैं, इक्वेशंस हो सकती है मैथ की, और जो होता है एरियाज वगैरह के लिए हो सकता है. तो काफी सारी चीजें होती हैं, आपको क्या सिलेक्ट करना है, फाइनेंस सिलेक्ट करना है. यहाँ पे आपको वो भी होती है नंबर सिस्टम कन्वर्जन के लिए भी, कंप्यूटर का भी हो सकता है, एंड और नॉट भी मिलता है. तो आपको क्या सिलेक्ट कर लेना है, यहाँ पे आपको फंक्शन सिलेक्ट कर लेने हैं. किसके फंक्शंस, किसके फंक्शन बेटा, फाइनेंशियल फंक्शन सिलेक्ट कर लेने हैं आपको. एंड आफ्टर दैट पीएमडी, स्क्रॉल बार एंड क्लिक ऑन द पीएमटी. आपको स्क्रॉल बार को स्क्रॉल करते हुए क्या करना है, पीएमटी पे क्लिक कर देना है. द पीएमटी फंक्शन डायलॉग बॉक्स विल अपीयर. यहां पे डी पीएमटी फंक्शन डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा. ओके, आपको क्या करना है, पहले आपको क्लिक ऑन द रेट बॉक्स पे क्लिक करना है, एंड देन इसको इंसर्ट रेट में क्लिक कर देना है. यहाँ पे आपको चीजें फिल कर देनी है. उसके बाद क्या आएगा, उसके बाद ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे कैलकुलेट होने लगेगा. द रेफरेंस सेल ऑफ द ऑब्जेक्ट रेट अपीयर्स इन दिस एरिया, रेट ऑफ इंटरेस्ट. नेक्स्ट डिवाइड द इंटरेस्ट रेट बाय द नंबर ऑफ पीरियड्स, फॉर एग्जाम्पल 12. तो हम क्या करेंगे, फॉर ईयर हम क्या करेंगे, यहाँ पे 12 से डिवाइड कर देंगे. नाउ नेक्स्ट एनपीईआर बॉक्स विल, क्लिक ऑन एनपीईआर बॉक्स एंड देन क्लिक ऑन द सेल विथ द नंबर ऑफ पीरियड्स और मंथ. तो यहाँ पे क्या करना है, मैं एनपीआर को सिलेक्ट करना है ना, यहाँ पे इसको क्लिक कर देना है. द रेफरेंस, द सेल रेफरेंस फॉर द नंबर ऑफ पीरियड्स अपीयर्स इन द एरिया ऑफ एनपीआर नंबर ऑफ पीरियड्स. ओके, यहाँ पे आपको, यहाँ पे वो रेफरेंस उसका दिखने लगेगा. Now click on the PV box and then click in the cell with the principal. तो यहाँ पे PV मिलेगा, principal value. तो principal value को यहाँ पे क्या करना है, principal value को fill करने के लिए principal value को click कर देंगे. देखो यहाँ पे लिखा हुआ है already कि आपको कौन सी value insert करानी है. यहाँ पे clear समझ में नहीं आ रहा है, किसी में जो अच्छी है नहीं, high quality image नहीं है. तो आपको समझाने की कोशिश करते हैं, थोड़ा बहुत देखते हैं क्या ये क्या है. ये आपका है रेट, आपका रेट हो गया, एक आपका पॉइंट वैल्यू हो गया, इस चीजों में टाइम हो गया. इसमें जो भी चीजें पूछेगा उसको आपको ऊपर से बस क्लिक करके उसके साथ अरेंज कर देना है. ठीक, देन आपको ओके में क्लिक कर देना है. जैसे आप ओके करेंगे तो क्या होगा, तो फॉर्मूला आपके यहाँ पे आके दिखने लगेगा, और जैसे आप इंटर मारेंगे तो आपका यहाँ पे ये अमाउंट दिखने लगेगा, जो कि आपको क्या बताएगा, इट विल टेल यू हाउ मच अमाउंट यू हैव टू पे मंथली. सो हियर इज $3,774.25. यार दे आर टॉकिंग इन डॉलर बिकॉज़ दिस स्क्रीनशॉट इज टेकन बाय द एनी आउटसाइडर पर्सन रदर देन इंडिया. सो इट्स डॉलर, मे बी सम अमेरिकन पर्सन, आई डोंट नो. नेक्स्ट, नाउ Optimizing a result with GoalSeek. देखते हैं GoalSeek क्या होता है. Excel gives us a powerful tools for finding a way to reach your goals.
For example, if you need a loan for a new home, your goal might to be a specific monthly payment. You can use goal seek feature to show how you can reach your goal by adjusting one of the loan terms such as interest rate or loan amount. इसमें कोई problem तो नहीं होनी चाहिए आपको, समझ में आ ही गया होगा. Click the cell that contains the value you want to reach. Suppose that you want to reach this value. Okay. Then click on data type. हमने data type पे क्लिक किया. And click what if analysis. अब मेनू what if analysis मेनू. Then click on goal seek. Then यहाँ पे क्या है goal seek में आपको यहाँ पे select कर लेना है. Goal seek dialog box will open. यहाँ पे goal seek dialog box open हो गया है. Type the value you want to reach. यहाँ पे जिस value में पहुँचना है उसको क्लिक करिए. Click or type the cell reference of the cell whose value you want to change or reach the goal. तो आपको क्या करना है इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ क्लिक कर देना है. चाहे क्या करोगे यहाँ का क्या एड्रेस है B2. यहाँ पे आप B2 लिख दोगे. क्या करना है ओके कर देना है. Then the result appears in the worksheet. ठीक है ओके वर्कशीट में आपकी रिजल्ट अपीयर होगी. Click OK to accept to change. Alternatively you can click on cancel to restore the original values. होगा क्या कि ये चीजें चेंज हो जाएंगी. इन दिस एग्जांपल प्रिंसिपल इज केप्ट द सेम एंड द मंथली 3000 मंथली पेमेंट कैन बी रीच्ड बाय फाइंडिंग एन इंटरेस्ट ऑफ 4.07%. सपोज दैट कि आपने क्या किया लोन लिया. लोन कितने पे लिया आपने 5% पे लोन लिया. लेकिन अब ये पर मंथ कितना पड़ रहा है आपको डॉलर 3.774 पड़ रहा है. ठीक इतना पड़ रहा है आपको. लेकिन आपने क्या कहा कि भैया ये तो बहुत ज़्यादा अमाउंट है हम कितना पे कर सकते हैं. आई कैन पे ओनली 3000. भैया सबकी औकात होती है हमारी 3000 की औकात है. आई कांट पे मोर देन 3000 बिकॉज आई हैव टू वेस्ट माई मनी समवेयर एल्स. सो व्हाट वी कैन डू सो फॉर हियर आई विल सिलेक्ट 3000 सो दैट आई वॉन्टेड माई गोल 3000 एंड देन इट जस्ट टेल मी दैट माई लोन रेट शुड बी 4.07. सो आई हैव टू फाइंड सम पर्सन हु विल गिव मी द लोन एट द पॉइंट ऑफ 4.07%. If I got this, then I have to pay only 3000 per month. So it's called your goal seek feature. Goal. Finding contract and square roots. First of all, what is square root? I think you guys know square root. Suppose that suppose that you have number 4, okay, and number 9, you have number 9, and 4, and then 16, so these are the square roots. Square root means, what's the 4 come, 2 cross, this is the number 2 cross 2, it means 4, 3 cross 3 equal to 9 and same 4 cross 4 equal to 16. ये क्या होता है बेटा जब हम ऐसे लिखते हैं ना इसको क्या कहते हैं ये कहते हैं कि इसका स्क्वायर रूट है. यानी कि 4 का स्क्वायर रूट क्या है 2 क्योंकि क्या हो रहा है पेयर बना रहा है 2 का. यहाँ भी क्या 3 का स्क्वायर रूट क्या है 9 का स्क्वायर रूट 3 है. 16 का स्क्वायर रूट क्या है 4 है. इसको क्या कहते हैं बेटा स्क्वायर रूट कहते हैं. सेम 5 का स्क्वायर रूट क्या 25 किसका क्या होगा स्क्वायर रूट इसका होगा 5 cross 5 इट मींस दैट स्क्वायर रूट 5 हो क्या हो जाएगा 25 का स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा बेटा 5 होगा ओनली 5 सिंगल 5 ओके. ये स्क्वायर रूट होता है. आप लोगों ने मैथ पढ़ा होगा. अगर आप लोग को स्क्वायर रूट के बारे में नॉलेज नहीं है तो आप वीडियो को बस देख लो और उसके बाद मेरे को ग्रुप में मैसेज करना कि हमको स्क्वायर रूट नहीं पता है. जिसको स्क्वायर रूट के बारे में इन्फॉर्मेशन नहीं होगी उसको हम इन्फॉर्मेशन दे देंगे. आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है. अभी परेशान होने की जरूरत नहीं है. अभी आपको केवल क्या करना है सिंपली पढ़ाई करनी है सिर्फ पढ़ना है. देखो फाइंडिंग प्रोडक्ट एंड स्क्वायर रूट ओके. यूजिंग द प्रोडक्ट फंक्शन यू कैन मल्टीप्लाई टू और मोर नंबर्स and using the sqrt function you can find the square root of a number. Type the value you want to multiply. Obviously we have to type
एंड देन क्लिक ऑन द सेल विच यू वांटेड टू रिजल्ट अपीयर, उसमें क्लिक कर देना है, देन टाइप इक्वल टू प्रोडक्ट इन ऑल सेल, ठीक है, इन द सेल, ओके, इक्वल टू प्रोडक्ट एंड ब्रैकेट ओपन, देन क्लिक ऑन द इंसर्ट फंक्शन, फंक्शन आर्गुमेंट डायलॉग बॉक्स विल अपीयर, एंड देन यू हैव टू क्लिक ऑन द सेल एड्रेस, फर्स्ट वैल्यू यू वांट टू मल्टीप्लाई और द टाइप द सेल एड्रेस, and click on the cell address of the second value you want to multiply or click on the second address, okay, then click okay. So अब क्या होगा, इस वालों ने यहाँ पे 10 value लिखी, तो पहले का एक में लिख दिया, एक में दूसरे का लिख दिया, उसके बीच जितनी value उसको calculate करके क्या लिखेगा, यहाँ पे step 2 को बात क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका result print हो जाएगा. Same to calculate our square root, click on the cell which you want to store the result obviously, then type sqrt, ये function करना है, उसके बाद क्या करना है, इंसर्ट फंक्शन में जाना है, फंक्शन आर्गुमेंट को पास करा देना है, और यहां से आपको क्या होगा, यहां से आपको स्क्वायर रूट मिल जाएगा. हमने 16 डाला, 16 का स्क्वायर रूट क्या होता है बेटा, 4 था, अभी मैंने आपको बताया, तो यहां देखो 4 अपीयर हो गया. नाउ एडिंग कंडीशनल सम, कंडीशनल सम क्या होता है, देखो जैसे मान लो कई बार फंक्शन ऐसे होते हैं कि हमें ऐड करना है उस सम को, वैल्यू को ऐड करो जो कि 15 से ज्यादा है या 20 से ज्यादा है. अगर सर कभी हमारे पास एक इंस्ट्रक्शन आता है या कुछ ऐसी फाउंडेशन आती है कि हमें इसको फॉलो करना है, उसको कहते हैं कंडीशनल सम. सो यू कैन यूज कंडीशनल सम टू आइडेंटिफाई सम ऑफ पर्टिकुलर नंबर इन अ फील्ड. इफ यू फॉर दिस वी यूज सम इफ फंक्शन, सम इफ फंक्शन, ये बेटा ओके. सम इफ फंक्शन टेक्स 3 आर्गुमेंट, a range of numbers, the condition being applied to the numbers, and range of which conditions apply. So values meet to the conditional are conditional and added together. So create a list values of sum conditionally. हमने क्या किया सर, आपने क्या किया कि टोटल फीस कितनी है, हार्डवेयर फीस 1500, सॉफ्टवेयर की फीस, एक्स्ट्रा पब्लिशिंग की फीस, हमने क्या किया यहाँ पर पब्लिश कर दी, ये लिखी आपकी, ठीक ओके. नाउ In this example, we will calculate the total fee collected from software course. So, software course की हमारी फीस अलग है, hardware course की फीस अलग है. हमें हम केवल software course की फीस हमें चेक करनी है, ठीक? कितना हमने software fees से कमाया? Click on the cell which you want to result to appear. हमने यहाँ पे क्लिक किया, हमें इस यहाँ पे क्या चाहिए, मेरे रिजल्ट चाहिए है. Software hardware का हमारे पास रिजल्ट ऑलरेडी है 15000. उसके लिए चेक करते हैं. क्लिक ऑन इंसर्ट फंक्शन, ऑब्वियसली यहाँ पे फंक्शन में क्लिक करेंगे, देन क्लिक फंक्शन विल अपीयर, एंड हियर वी विल सिलेक्ट सम इफ, व्हाट सम इफ, एंड देन क्लिक ओके, एंड आफ्टर दैट द फंक्शन आर्ग्यूमेंट्स डायलॉग बॉक्स ऑफ ऑल सम इफ विल अपीयर. टाइप द रेंज फॉर द सीरीज यू वांट टू इवेलुएट, फॉर एग्जाम्पल B4 टू B18, तो हमें B4 से B18 के लिए चाहिए, तो हमें क्या किया, B4 से B18 के लिए क्लिक कर दिया. देन टाइप द कंपैरिजन ऑपरेटर फॉर अ कंडीशन, फॉर एग्जाम्पल इक्वल टू सॉफ्टवेयर, में यहाँ क्या लिख देंगे बेटा, इक्वल टू सॉफ्टवेयर, कंडीशन क्या है मेरी कि सॉफ्टवेयर को हमें कैलकुलेट करना है, तो यहाँ क्या लिख देंगे, इक्वल टू सॉफ्टवेयर, एंड देन टाइप द रेंज फॉर द सीरीज टू बी summed if the condition is met. So for example C4 to C18. So C4 से लेके C18 तक का हमें क्या करना है, हमें यहाँ पे use करना है. तो यहाँ पे क्या होगा, इसके में हमें sum करना है. यहाँ पे हमने okay कर दिया, click on okay, then we will press the enter key and we will have this result 21000. Generating a series, how you will generate the series, which is very important. Suppose that you have to generate the series of January, February, March, April, and you have to generate the series for the 1, 2, 3, 4, 5, 6. So you will type, no, you will not type, you will have some certain of functions by which you can use, by which you can simply create this list. You have just press the enter and you will get your series one by one. Excel recognizes many series from a single cell, such as days of week, which will save your time to come. Complete the text or number of series for you. You can complete the series across a row or down a column in a worksheet. Okay. Enter the text you want to start. It starts with January. Okay. Click on the cell containing your text entered. Now, what you have to do, position the mouse pointer over the button and right corner of the cell, means here, and then drag it. Okay. Then mouse pointer changes to plus and drag to the mouse pointer plus
over the cells include the series. So here it will till December. ओके ना, देखो तीन से शुरू हो रहा है, तीन और बारह कितने होते हैं 15, तो 15 का आपको क्या आ जाएगा, 15 आपको आ जाएगा दिसंबर, लाइक दिस. ओके ये आपका आ गया नंबर सीरीज 2010 2011, ऐसे आपको लिखना है. तो क्या करेंगे अब, रो की बात करते हैं तो उसमें आपको दो नंबर लिखने होंगे, फर्स्ट टू टर्म्स लिखने होंगे, एंड उसके बाद क्या होना पड़ेगा, बहुत सारे उनको सिलेक्ट करके आपको आगे खींच देना है, ड्रैग कर देना है, और क्या होगा अपने आप ही ये उसको इंक्लूड कर लेगा. ये देखिए यहाँ पे आपका अपने आप ही आ गया. ओके नाउ डाटा सीरीज, इंटर द फर्स्ट टू डाटा यू वांट टू इंटर, दैट इज सीरीज डेट मंथ वाइज स्टाइल, एंड डेट डालने के बाद आपने दो डेट डाली, उसके बाद आप उसको स्क्रॉल कर देंगे तो पूरी की पूरी डेट यहाँ पे आ जाएगी. बहुत ईजी है. नाउ अंडरस्टैंडिंग डाटा बेस लिस्ट, चलिए. अ डेटाबेस इज अ कलेक्शन ऑफ रिलेटेड इंफॉर्मेशन. एज यू नो अ डेटाबेस इज कलेक्शन ऑफ रिलेटेड इंफॉर्मेशन. फॉर एग्जांपल एन एड्रेस बुक इज डेटाबेस लिस्ट ऑफ नेम्स एंड एड्रेस ऑफ योर कॉन्टैक्ट्स. यू कैन यूज एक्सेल एज अ डेटाबेस प्रोग्राम टू ऑर्गेनाइज, सॉर्ट, फिल्टर एंड एनालाइज लिस्ट ऑफ डाटा. ओके नाउ I don't think there is any kind of problem with it. If you have, then please tell me after the video. If my audio is not good, if my visuals is not good, you can also tell me that. You should give me a review also. You should give me a review also, because by your review, I will maintain my software, I will maintain my system also. So I will give you a better understanding. I will give you a better video so that you enjoy. You should enjoy. I don't want it to give you burden that you have to read. I think you should read by yourself, but you should read, you should study with fun. I don't want to give you any kind of tensions, any kind of problem with readings to study. You should study with your fun. Okay. Okay. So where we was in the understanding database list. Just a second, beta, mera cursor kahan gaya ye raha. Okay. You can use Excel as database program to organize, sort, filter and analyze list of data. You can create a variety of database list in the Excel to manage scale, content, inventory, household valuables and much more. अब इसका भी यूज कर सकते हो ऐसे डाटाबेस की तरह. तो फील्ड और रिकॉर्ड की बात करते हैं बेटा. फील्ड्स क्या होती हैं? फील्ड, टेबल, रिकॉर्ड, फॉर्म. तो फील्ड्स क्या होती हैं? Fields are typically the column you use to define each part of your list in Excel. जैसे ये आपको क्या है, ये आपका एक field हो जाएगी. For example, an address database includes fields such as name, address and phone number. Okay? तो क्या होगा यहाँ पे, जब भी हम इसकी बात करते हैं employee के phone number की list में क्या होगा, उसका name होगा, उसका department होगा, उसका phone number होगा. तो name क्या कहलाएगा बेटा, name आपकी एक field हो गई, एक field department हो गई और एक field phone number हो गया. ठीक, आपकी एक ये फील्ड हो गई ना यार, कोई कलर अच्छा मिल नहीं रहा है, ये कलर अच्छा है यार. और एक आपका डिपार्टमेंट हो गया, एक आपका फोन नंबर हो गया. ओके, फील्ड नेम्स अपीयर इन द टॉप ऑफ द लिस्ट. फील्ड नेम आर आल्सो कॉल्ड एज लेबल. ओके, फील्ड को क्या कहते हैं, लेबल कहते हैं ना. रिकॉर्ड्स, डेटाबेस एंट्रीज आर कॉल्ड रिकॉर्ड. डेटाबेस की एंट्री कितनी, यहाँ पे राम की एंट्री है, हरी, कमल, रवि, कांत, सब क्या है, ये सब आपकी रिकॉर्ड्स हैं. जितने भी आपकी रो होंगी, रोज क्या कहलाएंगे, रो आपके रिकॉर्ड ही कहलाएंगे. क्या कहलाएंगे बेटा, रिकॉर्ड कहलाएंगे. तो यहाँ पे कितनी रोज हैं, यहाँ पे ढेर सारी रो हैं, और ढेर सारी रो क्या कहलाएंगी, रो कहलाती हैं आपकी रिकॉर्ड. ठीक, वी यूज रोज टू इंटर द ईच डेटाबेस एंट्री इन अ लिस्ट ऑफ डाटा. ईच रो रिप्रेजेंट वन रिकॉर्ड इन डाटाबेस. नाउ टेबल, a table is an entire database list of information. In Excel you can create many tables. For example, one table might list customer and address, and other might contain product items and price. So, आपने क्या किया, आप कई सारे टेबल बना सकते हैं. एक टेबल में आप क्या रखेंगे, एक टेबल में मान लीजिए आपने रखा कस्टमर की इन्फॉर्मेशन, और एक में क्या रख दिया आपने, आपने रख दिया आपने प्रोडक्ट की इन्फॉर्मेशन, क्यों कितने का प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट का नाम क्या है, और कितने का उसे बिजनेस की प्राइस क्या है. नाउ फॉर्म, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट. You can use data forms to enter the records. You can use data forms to enter the records.
into a database list very quickly. You can use data form to enter records into a database very quickly. Data forms is a special dialog box consisting all of the field of your table. You can fill out the form fill to enter a record. अब अगर आपको डाटा डालना है तो क्या करोगे, आपके फॉर्म को फिल कर दोगे, यहाँ से क्या होगा, ये अपने आप ही इस सब में डाटा अपीयर हो जाए. ओके, नाउ creating a database table. So I think that's all for today, and your class is more than 25 minutes, so I think we should leave now. So it's time for your homework. Okay, what we will give you to do, hum dekhne baad kya kya padhaya maine aapko. आप अपना होमवर्क लिखेंगे जल्दी से. यूज ऑफ गोल सीक फंक्शन. ठीक, यूज ऑफ गोल सीक फंक्शन सेकेंड क्वेश्चन लिखेंगे. सेकेंड लिखेंगे हाउ वी कैन यूज एक्सेल Excel as Excel is database. ठीक, इसमें आप लिखेंगे explain क्या explain करेंगे आप, रिकॉर्ड सील्ड एंड टेबल एंड फॉर्म. Okay, so question one is what is use of gold seek function, what is the use of gold seek function, and how we can use Excel as database, explain record field table and form. Take a screenshot now, jaldi se screenshot le lo beta. Take a screenshot. This is your homework. Homework for today. It's 27 April. Okay, 27 April का homework है आपका. 28 को करके दिखाना होगा next class में. Take a screenshot. All done. चलिए. तो ये था आपके कुछ फीचर्स. अभी आपका एमएक्स सर्कल लंबा चलेगा, मे बी इस वीक में कंप्लीट नहीं हो पाएगा. हम जानबूझ के बेटा बहुत स्लो पढ़ा रहे हैं. हम चाहें तो एक दिन में आपका एक चैप्टर कंप्लीट कर दें, लेकिन मैं ऐसा करूंगा ही नहीं. क्यों नहीं करूंगा, मैं ऐसा इसलिए नहीं करूंगा क्योंकि आपके पास भी टाइम होना चाहिए खुद को पढ़ने के लिए. हमें बस बहुत टाइम है, कोई टेंशन की बात नहीं है. सो थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो. प्लीज लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब विच इज वेरी इंपॉर्टेंट. योर सब्सक्रिप्शन इज वेरी इंपॉर्टेंट. योर सब्सक्रिप्शन टोल्ड मी दैट यू आर इंटरेस्टेड इन माई वीडियोज. Your comment is very important. Your comment will tell me how I can improve my quality more. So, thank you.
Thanks you very much and stay home, stay safe. May God bless you all. Bye.